दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खांसी दो प्रकार की होती है, एक्यूट और क्रोनिक। अक्सर मौसम में बदलाव के दौरान लोग खांसी से प्रभावित होते हैं। वहीं तीव्र खांसी में ज्यादा संक्रमण ऊपरी श्वसन नली और गले को प्रभावित करती है, जैसे फ्लू समान जुकाम को लेरिंजाइटिस कहते हैं। इसके अलावा कई बार फेफड़ों के संक्रमण और निमोनिया के कारण खांसी आने लगती है। आज हम आपको इसी खांसी से बचाव के 5 बड़े तरीके बताएंगे, जिससे आपको खांसी से तुरंत निजात मिल जाएगी। क्या है वो 5 उपाय, आइए जानते हैं। पहले उपाय में आप तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पी सकते हैं, जो खांसी के लिए सबसे बढ़िया तरीका माना जाता है। इसके अलावा दूसरा उपाय है कि आप गुनगुने पानी से गरारे करें और गले को आराम दें, और इससे खांसी भी ठीक हो जाती है। तीसरा उपाय है गले में खराश होने पर कंठकारी अवलेह आधा चम्मच 2 बार पानी से या ऐसे ही ले लें, ये भी आपको फायदा पहुंचाएगा। वहीं चौथा उपाय है कि आप पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन पानी में चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लें, वो भी खांसी को दूर करती है और खांसी पे लाभदायक होती है, खासकर बच्चों के लिए। वहीं 5वां और अंतिम उपाय ये है कि आप सूखी खांसी से अगर परेशान है तो ऐसे में आप काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर लें तो अच्छा होता है। चंदामृत रस भी खांसी में अच्छा रहता है। तो अगर आप भी खांसी से परेशान हैं या इससे पीड़ित हैं तो इन उपायों को अपना सकते हैं, आपको आराम मिलेगा। अगर समस्या ज्यादा है तो आप डॉक्टरी सलाह जरूर ले लें। क्यूरियन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।